मेरा नाम विकास शाह है, मैं सूरत रहता हूँ। एक्चुअली मेरे डॉटर्स का ट्विंस है, तो 15 डेज से उनको बहुत ज़्यादा खांसी हो रही थी। लास्ट समझो 3 डेज से मैंने कफ एंड कोल्ड करके एक है, मैंने 3 डेज से उनको पिलाना शुरू किया। दिन में 3 बार लेनी है, लेकिन फिर टाइम नहीं मिलता, वो मेरे को मैनेज नहीं हो पा रहा, तो मैं सिर्फ रातों रात सिर्फ 3 दिन से रात को ही दे रहा हूँ मैं, थोड़ा वार्म वाटर करके। तो 3 दिन के अंदर ही उनको जो खांसी हो रही थी 15 डेज से, जो कंटिन्यूस खांस रही थी, वो 95% ऊपर उसको रिलीफ मिल गया करके ऐसा। तो एक मेरे डॉटर को जबरदस्त रिजल्ट मिला मुझे। थैंक यू सो मच सर।